फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाऊंगी अपना टैलेंट। टैलेंट नहीं, एक नॉर्मल सी चीज़ है। और एक्चुअली आज मैं बनाने लगी मतंजन, जो एक जिन लोगों को नहीं पता उनको ये बताने के लिए कि एक एशिया की कुछ कंट्रीज़ की स्वीट डिश है। तो आज मैं वो बनाने लगी हूँ। तो आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी। तो स्टार्ट करती है। तो मैं आप लोगों को क्या ना मैं स्टार्ट करूँगी यह दिखाने के लिए कि कौन कौन से मैं इंग्रेडिएंट्स यूज़ करने लगी हूँ। तो देखिए, ये हैं सारे इंग्रेडिएंट्स। तो सबसे पहले ये हैं बादाम। ये मैंने भिगोया है क्योंकि इनका छिलका उतारना है मुझे, तो इसलिए क्या मैं अगर भिगो कर रखेंगे तो ये फिर इजीली इनका जो छिलका वो उतर जाएगा। ये रेड कलर है, ये ग्रीन, ये येलो, ये 1 कप राइस है, ये मेवे, ये नट्स, ये इलायची है, ये लीमू है। क्या मैं ये मैं थोड़े से बस ड्रॉप्स लेने हैं और ये पूरा यूज़ नहीं करना। सो फ्रेंड्स, अब जो चावलों का पानी, क्योंकि सबसे पहले हमें चावल उबालने पड़ने हैं, तो जो चावलों का पानी है वो मैंने यहाँ रखा हुआ है, वो हो गया। तो अब हम ये चावल है ना वो डालेंगे। तो मैं चावल वगैरह डाल दिया और अब हम वेट करेंगे कि ये क्या मैं ठीक से बन जाए, उबाला आ जाए, तो फिर हम आगे का प्रोसेस कंटिन्यू करेंगे। सो फ्रेंड्स, ये देखिए, यहाँ मैंने अब ऑलिव ऑयल डाल दिया। मैंने ऑलिव ऑयल यूज़ किया है, तो इसमें हम ये जो हमारे इलायचियाँ थी वो हम डालेंगे ताकि ये बन जाए और इनको हम फ्राई होने देंगे। सो फ्रेंड्स, यहाँ इलायचियाँ हो गई हैं और ब्राउन वगैरह भी हो गए हैं, तो अब हम इसमें ये आधे से भी क्या मैं ज़्यादा चीनी का कप डाल देंगे और इसी के साथ हम आधा कप पानी डाल देंगे। यहाँ ये हो गया है, इसको उबाले आने स्टार्ट हो गए हैं। तो हम क्या करेंगे, हम ये जो हमने यहाँ चावल निकाले थे इसमें अब हम इनको इसमें डाल देंगे। जितनी देर में हमारे ये जो पानी है वो सूखता है और जो हमारे चावल होते हैं और सारी क्या में चीनी वगैरह वो हमारे चावलों में मिक्स हो जाती है, उतनी देर में जो हमने यहाँ बादाम रखे हैं इनका हम जो छिलका है ना वो हम उतार देंगे। क्या में अब आसानी हुई क्योंकि हमने पानी में इनको भिगोया हुआ था। टाइम आ गया है चावलों को दम पे लगाने के लिए, और लेकिन दम से पहले हमें कुछ चीज़ें करनी होगी। और एक्चुअली ये कलर्स हैं जो मैंने आप लोगों को पहले दिखाए थे, और इनमें मैंने क्या किया, थोड़ा थोड़ा मैंने जो चावल थे वो मैंने लेकर तो इनमें मिक्स अप कर लिया, क्योंकि एक्चुअली बहुत अच्छे ना फिर चावल अच्छे लगते हैं देखने में और खाने में भी अच्छा करना। तो ऐसे ही मैंने ना मिक्स कर लिए हैं। हमें ये देखिए, और ये रेड वाली हम इनको डालेंगे। चावल जो है वो हमने दम पर लगा दिए हैं। तो अब हम क्या नाम है, जो भी हमने गंद डाला है, वैसे तो इतना मैंने डाला नहीं क्योंकि मैं साथ से साफ़ करती नहीं, लेकिन जो आखिरी क्या नाम है हाथ मारना होता है वो मैं करने लगी हूँ, क्योंकि जैसे कहते हैं कि जिसने गंद डाला उसी को साफ़ करना पड़ता है, तो मुझे ही साफ़ करना पड़ा तो वो करते हैं। तो सारा काम खत्म हो गया और अभी भी ये चावल दम पर पड़े हुए हैं। तो तब तक के लिए मैंने सोचा कि मुझे आ जाए पैकेट, तेमू से मैंने मंगवाया था।
तो हम खोलते हैं और मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि इस बार मैंने क्या क्या मंगवाया है। मैंने अपना सारा कैमरा खोल लिया और अब मैं आप लोगों को एडिट करके दिखाऊंगी थोड़ी सी चीज़ें जो मैंने मंगवाई हैं, ज़्यादा नहीं। और अब मैं वही दिखाऊंगी। ये सबसे पहले ये क्रीम, ये देखिए, ये ऐसे बनी हुई है, ऐसे ये है। और इसके साथ में एक छोटा सा स्पून भी आता है, सो क्यूट। अच्छा, और ये क्रीम, ये देखिए, ये ऐसे बॉल की तरह बनी हुई है। उई, गिर गई। चलो, बॉल की तरह बनी हुई है ये। मुझे पैकेजिंग अच्छी लग रही है, प्यारी। उसके बाद है जे क्या, एक्चुअली आई डोंट रिमेम्बर। ओह अच्छा, ये वो मेकअप को क्या नाम है, जो आप लगा लेते तो आप कई बार ज़्यादा ऑयली मेकअप हो जाता है या मेकअप को उसकी जगह पर रखने के लिए, ये वो है पाउडर। ये देखिए, ये ऐसे है, इसके साथ में ये आता है। इसको बंद करते हैं। नहीं पर ये ऐसे पाउडर है और साथ में ये भी आता है। और फिर ये नेकलेस है, उसके बाद ये अच्छा, ये आईब्रोज के लिए, इसके साथ ये आता है कि मैं ऐसे एक क्रीम टाइप है ये वो। और इसके बाद है निकल जाने, ये ऐसे है और इसके अंदर ये ट्रांसपेरेंट है। फिर मैं ये देखे, तो मैं ऐसे ट्रांसपेरेंट ये इसके बाद मैं ये एक्चुअली एक विटामिन टर्मेरिक क्ले फेस मास्क है, एक फेस मास्क है वो है। और फिर है मुझे याद नहीं आ रहा, ओह यस, ये वो दांत जो वाइट करते हैं वो, उसके बाद आयरन वगैरह पहुँचाता है नहीं, ये बताऊँगी मैं। तो ये था आज के होल, मतलब कि अनबॉक्सिंग ये था। तो आप लोगों को अच्छा लगा अनबॉक्सिंग। और अभी मैं आप लोगों को दिखाती हूँ चालू की सूरत हाल कैसी। तो फ्रेंड्स, अब हमने अपने चावल कढ़ाई में निकाल लिया और प्लेट में सजा लिया, उसकी फ़ोटो भी आप लोगों को दिखा दूँगी मैं। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। और क्या नाम है, मैं एक मज़े की बात सुनाना चाहती हूँ। पहले जब मैं ड्राइंग एज में थी तो यार अभी हूँ, लेकिन पहले की बात अलग है। पहले जब बंदा 14-15 ईयर्स में पहुँचता है तो तब क्या भूख ज़्यादा लगती है। तो क्या होता था कि जब भी मैं या मेरी मामा वतन जब बनाती थी
तो क्या होता था कि मैं जब भी अगर मैं किचन में जाती थी या अपने रूम में जाना था तो रास्ते में मैं किचन से होकर जाती थी और क्या नाम है अगर मैं खा कर जाती थी मतंजन और उसके बाद मैं उसको ऐसे ना प्लेन कर देती थी और ओबियसली वेज वो सॉरी जिसमें बनाया था वो तो अगर वाला दिन का चिराग नहीं था जो क्या नाम है आप जितना मर्जी खाते रहो और वो बढ़ता जाएगा नहीं। तो क्या नाम है जितना भी प्लान ऑब्वियसली इसमें नीचे नीचे होते जाना जाना था तो मेरी फैमिली मुझ पर इतना हंसती थी ना कि इसका हिसाब नहीं कि यार वो तुम जितना मर्जी प्लेन कर लो उसने क्या नाम है पता चल ही जाता है तुमने लिया तुमने खाया वगैरह वगैरह। तो मुझ पर बड़ा हंसा करते थे इस बात पे। सो ये था मज़े की बात। सो फ्रेंड्स आई होप आप लोगों को आज की वीडियो अच्छी लगी हो मेरी कुकिंग की और मेरी छोटी सी अनबॉक्सिंग की। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं और हाँ वीडियो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं तब तक के लिए बाय बाय।